हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगे। तो चलिए आज का डेली सैफर कोड जानते हैं कि क्या होने वाला है। तो डेली सैफर पर क्लिक करते हैं। तो हमारा जो डेली सैफर कोड है वो है BRIDGE। बी के लिए डैश, डॉट डॉट डॉट, आर के लिए डॉट, डैश डॉट, आई के लिए डॉट डॉट, डी के लिए डैश, डॉट डॉट, जी के लिए डैश, डैश डॉट, ई के लिए डॉट। तो इस तरह से हमारा डेली साइफर कोड मुकम्मल हो चुका है। टेक द प्राइस पर क्लिक करते हैं और अपना रिवार्ड क्लेम कर लेते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।